रुकिए जरा, पहले इस वीडियो को ध्यान से देखें। तो मेरे भाइयों, किसी को इतना दर्द मत दो कि वो सजदों के दौरान, दुआओं के दौरान आसमान की तरफ देख के तुम्हारा नाम लेकर रो पड़े। अगर वो तुम्हारा नाम लेकर रो पड़ा तो याद रखना तुम्हारे लिए बहुत बड़ा मसला बन जाएगा। तुम बहुत बड़ी बला के मुंह में आ जाओगे, तुम बहुत बड़ी मुसीबत के मुंह में आ जाओगे। अरे जिमें मैं को आन रुआया है, इमें मैं मांगू पल पल रो से। एक बारी रो के ठकपो से वल दिल दुखसिया वल वल रो से उन डुखड़े आन मंडेसिया कोई